बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये बावल नगर के एक गाँव अक्को के हैं। ये यहाँ से रोड थी जो कि पानी की वजह से ये रोड सारी बह गई असला पानी में। वहाँ तक रोड जानी थी लेकिन पानी की वजह से ये सारी रोड बह गई है। ये सारे मकानात गिर गए हैं। पानी बहुत ज़्यादा है अभी भी।